बता पंगा होगा ब्लॉग में बता दे। रुका बता ना 3 बजे तक उसके लिए मेरे को एंट्री तक नहीं मिली वहाँ। यहाँ पे खड़ने पे एडमिशन कैंसिल। 5 क्लास है साथ में तो 1.5 साल जोड़ दिया था ना लड़की के लिए। स्कूल फ्रेंड्स का कॉन्फिडेंस आता है। व्लॉग स्टार्ट करते ही चश्मा पहन लिया। क्या बात है भाई, क्या हाल है? बढ़िया बढ़िया। गाइस आज सीओ वाला बंदा है हमारे कॉलेज। इसको आज कॉलेज में घुमाता मैं, बट ये पहन के आया है तो इसकी एंट्री तो नहीं हो पाएगी। भाई कल उधर तो आया क्यों नहीं? उधर देखा क्या हो रहा है? क्या हो रहा है? तगड़ा। चल अच्छा वो प्रैक्टिस हो रही है वहाँ पे। वो आज लास्ट की परफॉर्मेंस है ना, आज लास्ट की गाइस तुम्हारे कॉलेज के वो पूरा दिखाया जाएगा अच्छे से। तुम्हारे लास्ट है वो? हाँ लास्ट ईयर मैंने वही तो बोला था कि हमारे कॉलेज में डांस ऑडिशन है, वही तो है। मैं भी हूँ तो कहता हूँ आजा देख लियो भाई, मजे करेंगे। हमारा कॉलेज से बड़ा सही है। सही है भाई। मैं पता है मैं सिर्फ अच्छा लगता है ना लोग जब देखते हैं, हैं, बट कॉन्फिडेंस इतना बिल्ड हो चुका है कि अब कोई डर नहीं मार रहा। भाई कल क्लब में गए इतना मजा आया, पर ठीक मजा इतना मजा भी नहीं आया, मजा आएगा दोस्तों के साथ तो मजा ही आता ही। भाई ब्लॉग डाल भी किया होगा मैंने, नहीं मतलब आज डालूंगा वो वाला ब्लॉग। बाकी कोई नहीं आया? आएंगे वो 3 लेट आएंगे क्योंकि 3 बजे परफॉर्मेंस स्टार्ट होगी ना, 3 से 5 चलेगा, 2 घंटे का होगा तो 5 पूरा दिखाया जाएगा। ये है अपना पार्क, इसको पता नहीं क्या बोलते हैं। और यहाँ पे और अपना लास्ट ईयर की परफॉर्मेंस हो रही है, प्रैक्टिस हो रही है। अभी तो ऑडिशन होगा पूरा तगड़े वाला। लास्ट ईयर भी हुआ था गाइस, जिन्होंने नहीं देखा मैं लिंक डाल दूंगा डिस्क्रिप्शन में, देख लेना। एक पूरी डांस की परफॉर्मेंस है उसमें सारी। मुझे ट्रॉफी मिली थी साथ। अरे चल तू ये तो उस टाइम तो हम बात भी नहीं करते थे कहते। बात भी हमने अभी स्टार्ट करी थी जब वो था, ये किसका बर्थडे था? बैटरी का बर्थडे था। उससे पहले हमारी लड़ाई हो रही थी। 1.5 साल तक बात नहीं करी हमने, 1.5 साल तक। गट्स देख रहे हो? गट्स क्या है भाई? गट्स वाली क्या बात है इसमें? 1.5 साल तक दोस्त थे, मतलब बात ही नहीं करती 1.5 साल तक। और हम कब से 5th क्लास से दोस्त है। पता किस चीज की, किस लिए? एक ही रीजन हो सकता है, तुम समझ जाओगे, बस वही रीजन है, वही रीजन बताना जरूरी है। हाँ समझ जाएंगे, मैंने बोला भी नहीं बोला। समझ रहे हो? समझ रहे हो? समझ गए होंगे फिर क्या रीजन हो सकता है। समझ रहे हो? समझ रहे हो? भाई गलत बात है भाई। कभी दोस्त को ना दोस्ती नहीं टूटनी चाहिए भाई किसी थर्ड पर्सन के लिए। हो गया अब गाने वाने चल रहे हैं भाई। मैं भी जाऊँ कोर्ट में नाचूं? पंजाबी गाना चल रहा है, आता डांस भांगड़ा कर दियो। स्टेज ही तोड़ देना पूरा। सो गाइस इसको मैं अब छोड़ने जा रहा हूँ बस स्टैंड तक, वहाँ से जाएगा अपने सीयू ऑफिस। आज ये रुक रहा है क्योंकि किसी क्लास से वगैरह कोई ना, आशीष हो रहे आ रहे हैं, शुभ हो रहे हैं, उनके साथ मजे करेंगे कॉलेज में। और बस अभी तो इसको मैं छोड़ के आता हूँ एक्टिवा से ना, रो रहा है कि मेरे को छोड़ने नहीं आता। अभी भी शर्म कर रहे हो? सारा तक क्यों जाऊँ भाई, यहाँ पे छोड़ने जा रहा हूँ ना तेरे को। यहाँ तक 5 क्लास है साथ में। तो 1.5 साल छोड़ दिया था ना लड़की के लिए। बोल दिया कोई ना, म्यूट कर दूंगा भाई। नहीं बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट बात है गाइस, आप लोग को बताते हैं। तो पहले डिम्पल हेलो बोलते ब्लॉग में। तो अभी ना मैं कॉलेज के अंदर एंटर ही करा था, मतलब बहुत अच्छा लगा भाई मेरे को। एक लड़का मिला, कहता मुझे ना आपकी डीएवी कॉलेज की वीडियो देखी तो बहुत हेल्प मिली मेरे को उस चीज़ से, एडमिशन वाली भाई। मतलब मेरे को अच्छा लगा कि मेरी वीडियो से किसी को हेल्प मिली यार, मज़ा आ गया। और उस बंदे ने बोला कि आपको सब्सक्राइब भी करा हुआ और देखता भी मैं आपको, तो बहुत मज़ा आया। बी.कॉम फर्स्ट ईयर का था। तो भाई ऐसे सपोर्ट करते रहना, आपको हेल्प मिलती रहेगी मेरे से, फुल सपोर्ट करना। मेरी तरफ से भी आपको सपोर्ट मिलेगी, बस ये बताना था। अच्छा लगा भाई, मेरे को तो बड़ा अच्छा लगा। तुझे नहीं अच्छा लगा होगा? मुझे बोला नहीं बोला तो मुझे है ना, तो सुन के अच्छा लगा तेरे दोस्त के बारे में तारीफ हुई। पहले भी तो बोला ही हुआ है। नहीं हेल्प के लिए किसी ने नहीं बोला कि ऐसे आपकी वीडियो देख के मुझे हेल्प मिली। Hi, and Italian fashion house Gucci has roped in which Bollywood actress as its first Indian global ambassador? You don't have to say the answer. अभी हम लोग आ रहे हैं न्यू ऑडिटोरियम से, वहाँ बैठे थे, वहाँ पे एक चल रहा था क्विज वगैरह, कंपटीशन था। वहाँ कंपटीशन पे जाके आए, फर्स्ट सेकंड प्राइज़ था, छोटा मोटा कप वगैरह और कैप। वो ऐसे हमको तो मिला नहीं, मैंने आंसर नहीं दिए, बहुत खतरनाक क्वेश्चन पूछ रहे थे। अभी हम तो वेट कर रहे हैं लास्ट ईयर की परफॉर्मेंस का। 3 बजे है, 3 बजे तक 3 से 5 मेन ऑडिटोरियम। एसी में बैठेंगे, पीछे पूरा फुल बंद करेंगे। शुभम भाई भी अपने साथ। क्लब में तो नाचे नहीं जितना, बट यहाँ नाचेंगे भाई। तू नहीं नाचा क्लब में? भाई नाचा क्लब में यार जगह कम थी, कोई ना यहाँ नाचेंगे पूरा दबा के। इससे आदत नहीं है भाई क्लब में नाचने की। भाई इतनी भीड़ में कैसे नाचते हैं यार? बाकी दोस्तों का ब्लॉग कैसा लगा पिछला? जोर से बोलो बस मेन ऑडिटोरियम में एसी में पीछे खड़े होकर डांस करेंगे आराम से, मजा आएगा। बाकी यार दोस्त हमारे आए नहीं, पता नहीं क्यों पागल है सारे के सारे। A few moments later. गाइस ये ना हमारा कैंटीन वाला एरिया है, यहाँ पे ना लोगों को खड़ने नहीं दे रहे। तो वो जो अंकल है ना किसी सिक्योरिटी गार्ड, वो देखो वो अंकल सबको डरा रहे हैं फोन से कि वीडियो बना रहे हैं। वीडियो तो मैं बना रहा हूँ इसलिए असली वीडियो तो यहाँ बन रही है। छे भाई वो अंकल वीडियो से डरा रहा है, कहाँ गए? गायब हो गए। अच्छा मुझे कहता क्या जोर से बोल। मेरी वीडियो बना के कहता मैं तेरे को प्रिंसिपल के पास ले जाऊंगा, एडमिशन कैंसिल करा दूंगा। एडमिशन कैंसिल क्यों? यहाँ पे खड़ने पे एडमिशन कैंसिल? अच्छा खड़ रही है यहाँ पे यार। और भाई यहाँ पे खड़ने को मना कर रहे हैं ना। ये है मेन ऑडिटोरियम और इतनी ज़्यादा भीड़ हो रखी है, ये सारे वो है। यस बॉय, यस यस यस। मैं कह रहा हूँ कि दिखा रहा हूँ ना,
मुझे क्यों दिखा रहा है, मैं थोड़ा नाच रहा हूँ। मैं वो ये डांस परफॉर्मेंस इनकी ऑडिशन इनका है। हम लोगों की एंट्री भी यहाँ से होगी, इधर से हमारी एंट्री नहीं हो रही यार अभी, क्राउड आज कम आया है। मोहित फ्लिपर यहाँ पे फ्लिप मारता था इस एरिया में, अभी है ही नहीं वो। मोहित आएगा, मोहित से फ्लिप पे मरवाएंगे और पहले पार्टी देंगे इंडिया गॉट टैलेंट में जाने की। गाइस धोखेबाज का नाम सुना, धोखेबाज। स्टार्ट तो कर ले। स्टार्ट है, धोखेबाज है, जा रहा है घर मेरे को छोड़ के। इसको मैंने सुबह से बोल रहा हूँ लास्ट से परफॉर्मेंस देख के जाएंगे, बेशक एक दो देखियो उसके बाद जाइयो, बट ये अभी घर जाने जा रहा है, भाग रहा है। पता नहीं केड़ी लाशें दिखा रहा है यार यहाँ पे शोर आएगा उसका, मोटर चल रही है पता पीछे। नहीं केड़ी लाशें दिखा रहा है मुझे। लास्ट से की परफॉर्मेंस है ना, ठीक है ठीक है। लास्ट ईयर भी देखी थी ना तुमने, नहीं देखी? चल व्लॉग में देख ली, वीडियो में देख लियो। हाँ ठीक है, वीडियो डाली हुई मैंने लास्ट ईयर की, ठीक है भाई। इस साल की भी डाल देंगे, देखते हैं। देखेंगे मजा। पर मैं अकेला हूँ यार, तुम फिर से अकेला छोड़ के जा रहे हो। डिम्पल सारे गए भाई, हीना भी चलेगी, सारे गए। लगता है आज अकेले बैठ के व्लॉग शूट करना पड़ेगा, कोई नहीं अकेला बनाएंगे, क्या दिक्कत है। धोखेबाज धोखेबाज पीछे देख। तो गाइस कॉलेज में हमको डांस परफॉर्मेंस जहाँ पे हो रही थी मेन रोटी में, एंट्री तो मिली नहीं कि बहुत ज़्यादा भीड़ हो रही थी, अंदर भी बहुत ज़्यादा भीड़ थी, तो फिर बाहर भी गेट पे भी बहुत ज़्यादा भीड़ थी, वो एंट्री नहीं मिली यार। आज का लास्ट ईयर की तरह इस बार वीडियो नहीं बना पाए हम डांस की, पर कोई बात नहीं, वैसा सही डांस होगा मेन रोटी में। बस ये कि इस बार अंदर AC में होगा, बाहर पहले पिछली बार गर्मी में होगा, बट कोई ना, अब मैं घर आ गया, क्या ही करना वहाँ पे कॉलेज में फिर घूमते घूमते। Tomorrow. शुभम भाई मौसम हो रहा है खतरनाक। अच्छा कैमरा खुलते ही बाल सेट कर लिया भाई, करना पड़ता है भाई, करना पड़ता है। मौसम देखो गाइस खतरनाक हो गया। सो गाइस वेलकम बैक टू द नेक्स्ट डे। तो अगला दिन है आज, तो उस दिन तो शुभम मैं तेरे को बात बताऊं। हाँ जी भैया। उस दिन तू मैं रुका हुआ था ना 3 बजे तक वहाँ उसके लिए, मेरे को एंट्री तक नहीं मिली वहाँ अंदर जाने के लिए। क्यों? मैं कहा काश शुभम के साथ ही घर चले जाता, फालतू में टाइम वेस्ट हो गया मेरा। ऐसे है भाई यार, जी भाई एंट्री क्यों नहीं मिली? अरे पता नहीं बहुत भीड़ थी यार, मिली नहीं एंट्री। अब क्या बोल रहे जाने दे, कह रहे पहले जब तक अंदर के नहीं आएंगे तब तक बाहर के नहीं जाएंगे। अंदर वाले बाहर आ राजी, मस्ती बहुत करी होगी लोगों ने। इतना सही माहौल था, कौन आएगा भाई बाहर? मॉल, अच्छा माहौल तो बढ़िया भाई। आज ही माहौल बहुत खतरनाक हो रखा है, पर कॉलेज खाली है। देखो मौसम, सवेरे आए थे ना, इतनी धूप थी रे भाई, धूप बहुत थी और अब देखो क्या एकदम बारिश वाला मौसम हो गया, मजेदार। बारिश हो भी गई भाई, बारिश हल्की हल्की हो रही है अभी भी, अंदर गर्मी है और बाहर मौसम अच्छा और बाहर पर बारिश हो रही है। रोकना नहीं है, अब तो शूट होएगा। कम्बोजी देख रहे हो मौसम? जो लोग देख रहे अब तो स्टार्ट कर दिया हमने ब्लॉग। कम्बोजी देख रहे हो मौसम? कम्मो जी कौन है भाई? आज तो रिवील कर दे, आज रिवील कर दे है कौन कम्मो। नहीं कर सकते, तेरे पता नहीं किसको कम्मो जी बोलता रहता है, बता ही नहीं रहा कौन है ये। नहीं कर सकते हो यार। क्यों भाई? बताने में शर्मा गया रे तो। इधर आना जल्दी बता भाई, कम्मो है। करेंगे यार, 2-3 ब्लॉग के बाद करेंगे। आज मेरा मौन धारण कर रखा है मैंने, आज 2-3 ब्लॉग के बाद तू मिलेगा नहीं मेरे को। क्यों नहीं मिलूंगा? गायब हो जाता है, कभी कभार मिलता है जब क्लास से फ्री होती है। भाई मैं कोई क्लास नहीं करता भाई, भाई आज तो ज़्यादा क्राउड आ रहा है, सारे लोग हमको देख रहे हैं भाई। शुभम भाई जब साथ है ना भाई, डर नहीं मार रहा है किसी का, खुला व्लॉग करेंगे भाई। ज़्यादा ना जब दोस्त साथ होते हैं ना तो खुली व्लॉगिंग करता है मन, पर अकेला नहीं हो पाता यार। क्यों? डिम्पल ही ना दोस्त है, उनके साथ नहीं हो सकता यार, पर स्कूल फ्रेंड्स की अलग ही बात है ना फिर। सही बात है। स्कूल फ्रेंड्स का कॉन्फिडेंस आता है। कंपटीशन आता है यार गाइस बारिश बंद हो चुकी है, बट ये शुभम भाई घूम नहीं रहे हैं, आके बैठ चुका है ये चिब्बे। मैं इसको कह रहा हूँ कहीं घूमने चलते हैं यार, कहीं घूमते घूमते कॉलेज, पर ये चल ही नहीं रहा है, यहीं बैठा हुआ है। चिप्स खाते मैंने चल लेके आ जाए यहीं पे, यहाँ पे माहौल अच्छा है, फिर पूरा से व्यू आता है पूरा कॉलेज का आता ना। तो मैं कह रहा हूँ कि ले आ, यहाँ पर खाएंगे, यहीं पे खाऊंगा। गाइस चिप्स आ चुके हैं, चिप्स नकली वाले, देखो पता नहीं क्या है ये, ले नकली है ना, असली है वो। अच्छा नया है, ओह सॉरी मैजिक मसाला। तो 25 रुपये का अपना 40 रुपये क्या हो से है। गेम होगी सही है। अरे 25 वाले नकली होते हैं, जो 25 के होते हैं नकली होता है ये। अब तू बता था किसी लड़ाई होगी तेरे से, किसकी? किससे होगी? किसी से नहीं हुई। बता पंगा होगा, ब्लॉग में बता दे, तो उसको सारे मारेंगे। टेस्ट सेम लग रहा है। तेरे शोर बता रहे, लोग बातें कर रहे हैं। वो एकदम कड़कती धूप आ गई, अभी बारिश आई थी, लगता कहीं से देख के बारिश आई थी अभी। गाइस लैब लगा के आए हैं, बाहर अंदर तो आराम से AC में थे, यहाँ पे आके धूप में अच्छा सही लग रहा। हमारे कॉलेज की सबसे बेस्ट बात ये है कि हर जगह वाटर कूलर्स हैं, और ये अपना अम्ब्रेला, यहीं बैठ रहते हैं लोग, टाइम पास करते हैं, हम भी करते हैं कभी कभी। इस एक्टिवा देखो पूरी धूल मिट्टी हो रही है, पूरी गंदी हो रही है, धोनी पड़ेगी इसको घर जाके। पर अभी यहाँ पे युवराज भैया हमें खिलाएंगे आइसक्रीम, मैंने कहा मैं खिला देता हूँ, पर युवराज कह रहा है मैं खिला देता हूँ। चॉइस होती है ना भाई अलग से, पहले देखेंगे कौन सी है। कुल्फी कहाँ है? मेरे को तो कुल्फी अच्छी लगती है, तू कौन सी खाएगा? जो सेम, तेरे को कौन सी अच्छी लगती है? दे दो भाई, कुछ नया दे दो, कुछ नया, कभी खाई ना हो, निकाल दो कुछ नया है। ये सारी है क्या? ये सारी रखी हुई आपने? नया जो भी कुछ नया टेस्टी सा, सबसे महंगी निकाल रहे। बॉम्बर कितने की है? 40। और ये वाली राजवाड़ी पिस्ता है ही नहीं, बता भाई, आधी तो होती नहीं है। और क्या, वैसे इतने सारे दिखा रहे कि आधी तो होती नहीं है। चल आज तूने खिला दी, कल मैं तेरे को खिलाऊंगा, ठीक है? आज यो भाई लैब लूब लगानी है। आज धूप है बट इतनी गर्मी लग नहीं रही है, क्योंकि मौसम सुबह अच्छा हो गया ना, तो बारिश बुरिश हो गई थी इसलिए। सिनेमैटिक माता में भाई
सिनेमैटिक नहीं। तो गाइस आइसक्रीम खा के हम निकलेंगे यहाँ से घर। इस भाई को मैं छोड़ूंगा वहाँ बस स्टैंड तक, ठीक है, जैसे चिब्बे को छोड़ा था कल, ठीक है। तो आज के लोग एंड करते हैं, छोटा सा था पता है मुझे, बट कोई बात नहीं, आगे और मजेदार ब्लॉग आते रहेंगे। उसके लिए सब्सक्राइब कर लें चैनल को। मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में, तब तक के लिए टाटा, सी यू, हैव अ नाइस डे, बाय। A girl named Dimple Bora from BC second year. Emoji wear. I saw her in Amar Mandari vlogs. यार, I like her very much. उसके hair just like anime girl.